वाह! अरे यार दोस्तों लोग देखो इधर कितने सारे कलरफुल टॉयस है। तो दोस्तों देखो ये क्या है? ये एक बहुत ही सुंदर बास। वाह! ये तो बिल्कुल न्यू है। कम ऑन। और इसके अंदर देखो पैसेंजर्स भी है। ये एक ट्रांसपेरेंट बास है। वाह! और ये देखो इधर स्पाइडरमैन बैठा है। ये तो बॉडी बिल्डर स्पाइडरमैन है। वाह! बहुत ही सुंदर है। और इस साइड में देखो ये एक आयरन मैन है। वाह! ये तो बहुत ही कलरफुल आयरन मैन फिगर है। और ये भी बैठा हुआ था, इसको भी उधर रख दिया। और ये देखो ये क्या है? वाह! ये तो पुलिस स्पेशल जस्टिस फोर्स है। ओ हाई स्पीड पुलिस कार। और ये देखो BMW। वाह नाइस। और ये देखो ये वाला साइकिल देखो। वाह कार्टून साइकिल। और ये देखो ये तो एक टार्जन कार। वाह हाई स्पीड लैम्बोर्गिनी टार्जन कार। नाइस। ये देखो ये तो एक छोटा इंडियन CNG ऑटो रिक्शा है। वाह बजाज ऑटो ऑटो रिक्शा। नाइस। ये देखो ये तो ट्रेन का एक कंटेनर है। वाह ट्रेन का कंटेनर, लेकिन इसका इंजन किधर है? तो मुझे तो नहीं लगता इधर कोई इंजन है। वो देखो इधर एक स्पाइडरमैन छुपा है। चुप चुप के क्या कर रहे थे स्पाइडरमैन मास्क? वाह बहुत ही सुंदर है। और उसके साथ देखो ये भयंकर हाल्क मास्क है। वो द इनक्रेडिबल हाल्क। वाह तुम भी इधर जाओ। और ये देखो ये तो एक बहुत ही सुंदर ये एक व्हीकल है। वाह ये टॉय है। चलो नीचे जाओ, गिर गया। इधर देखो ये एक जंपर है, जंप ट्रक। वाह! और इसके पीछे देखो बहुत ही बढ़िया एक कंटेनर है, जंप का कंटेनर। और इधर देखो ये तो एक स्पाइडरमैन मोटर बाइक। वाह स्पाइडरमैन मोटर बाइक। और उस साइड देखो ये क्या है? ये तो थॉर है। वाह थॉर फिगर। और ये देखो ये हाई स्पीड एक मोटर बाइक है। वाह रेसिंग मोटर बाइक। और इधर देखो एक और CNG ऑटो रिक्शा, इंडियन CNG ऑटो रिक्शा है। और इस साइड में देखो एक टैंकर ट्रक है। वाह सुपर टैंकर ट्रक। ये देखो ओ वो तो गिर जाएगा। ये देखो हेलीकॉप्टर। वाह ये तो मिलिट्री वाला हेलीकॉप्टर है। वो स्पेशल फोर्स हेलीकॉप्टर। वाह और ऊपर देखो एक मोटर बाइक। वो ये तो डर्ट मोटर बाइक है। नाइस। ये क्या है? वाह ये तो बहुत ही कलरफुल एक व्हीकल है। वाह कलरफुल गड्डी। वेरी नाइस। ऊपर देखो ये क्या है? वाह ये तो फाइटर जेट है, फाइटर जेट। और ये बहुत ही कलरफुल टॉय सेगमेंट का फाइटर जेट। और उधर देखो ऊपर एक बेंटन गड्डी है। वाओ बेंटन एलियन फोर्स हाई स्पीड लैम्बोर्गिनी कार। वाओ और ये देखो ओल्वरिन फिगर। और इसके हाथ में देखो वाओ ये गॉन्टलेट ओल्वरिन फिगर है। और उसके नीचे देखो ये एक छोटा डंप ट्रक इको कार। और ये देखो एक छोटा रेसिंग कार। नाइस रेसिंग कार। वो और ये देखो आयरन मैन मास्क। ये वाला तो अनरियलिस्टिक आयरन मैन कलर का मास्क है। और इधर देखो एक पुलिस कार है। वाह बहुत ही सुंदर पुलिस कार। नाइस। और ये देखो एक और फाइटर जेट। वाह ये तो मिलिट्री वाला फाइटर जेट है। वो नाइस है यार, वेरी नाइस। ये देखो और ये तो एक होंडा गड्डी है। वाह देखो यार इसका कलर देखो, लुक देखो, बिल्कुल रियल जैसा है। और उधर देखो एक बड़े बड़े व्हील वाला पुलिस वाला कार। वाह नाइस है। और आखिरी में देखो ये वाला व्हीकल, ये तो एक इंस्ट्रूमेंटल गड्डी है। वेरी नाइस है दोस्तों। वाह देखो वो